अस्सलाम वालेकुम। आपके फेवरेट चैनल द गेमिंग स्टोर पे वंस अगेन आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि आप जानते होंगे कि इस चैनल द गेमिंग स्टोर पे हम आपके लिए हाई एंड गेमिंग पीसी कंपोनेंट्स की अनबॉक्सिंग, रिव्यूज़ एंड कंप्लीट गेमिंग पीसी बिल्ड की वीडियोस रेगुलर बेसिस पे लाते हैं। एंड द गेमिंग स्टोर इज़ ओनली चैनल इन पाकिस्तान जो कि रेगुलर बेसिस पे आपके लिए हाई एंड कंपोनेंट्स की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज़ लाता है, ताकि आप कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदने से पहले उसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू देखने के बाद डिसाइड कर पाएँ कि आइदर यू शुड गो फॉर दिस प्रोडक्ट और नॉट। तो हमेशा की तरह आज फिर आपके लिए लाएँ एक और हाई एंड कंपोनेंट की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू, जो कि रेज़र ब्रांड की जानब से जो फैंटम की कैप्स आते हैं, जिनको अपग्रेड सेट आमतौर पे कहा जाता है, ये वाइट कलर के अंदर हमारे पास अवेलेबल हैं और रेज़र के तमाम जो कीबोर्ड्स हैं उनके साथ ये यूनिवर्सली कंपैटिबल हैं। और कीबोर्ड की जो लुक्स हैं और परफॉर्मेंस है उसको भी काफ़ी हद तक ये एनहांस करने के लिए होते हैं, जो कि एडिशनल सेट की शक्ल में आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बॉक्स की लुक सामने आप देख रहे होंगे, वाइट कलर के अंदर ये हमारे पास अवेलेबल हैं। तो चलिए जल्दी से इस कुछ हाईलाइटेड स्पेक्स पे नज़र डालते हैं और उसके बाद इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं और फिर इन की कैप्स को कीबोर्ड के ऊपर इंस्टॉल करके आपको इनकी लुक्स और लाइट इफ़ेक्ट्स जो हैं वो दिखाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल आपके यहाँ पे बताते चलें कि ये इंग्लिश, यूएस और यूके वर्जन जो की कैप का लेआउट है वो इंग्लिश, यूएस, ये यूके है। और उसके साथ साथ यहाँ पे आप इसकी ओवरऑल लुक देख पा रहे होंगे। यहाँ पे फैंटम की कैप मेंशन्ड है एज़ यू कैन सी, और उसके साथ साथ कुछ हाईलाइटेड स्पेक्स यहाँ पे गिवन हैं, जो कि कह रहे हैं कि ये यूनिक स्टेल्थ डिज़ाइन है। ट्रांसल्यूसेंट इनकी साइड्स हैं एज़ यू माइट सी इट हियर। एनीवेज आपको इसको ओपन करके भी दिखाते हैं। यूनिवर्सल कंपैटिबिलिटी है, मीन जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स हैं रेज़र के और बाकी तमाम मैकेनिकल कीबोर्ड उनके साथ ये कंपैटिबल है। बॉक्स की इस जानिब देखते हैं तो फैंटम की कैप मेंशन्ड है, जबकि इसकी बैक साइड पे देखते हैं तो यहाँ पे इसके कुछ और हाईलाइटेड स्पेक्स मेंशन्ड है। और यहाँ पे जो ट्रांसल्यूसेंट साइड्स को मेंशन किया जा रहा था वो यहाँ पे आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं कि दिस साइड, हाफ ऑफ दिस की कैप इज़ एक्चुअली ट्रांसल्यूसेंट व्हाइल अदर वन इज़ ओपेक। तो यहाँ पे कुछ और स्पेक्स भी मेंशन्ड है, जिसमें ये की कैप रिमूवल टूल एंड स्टेबलाइज़र इसके अंदर गिवन है, वो लिखा गया है। यूनिवर्सल कंपैटिबिलिटी वंस अगेन मेंशन्ड है, यूनिक स्टेल्थ डिज़ाइन वंस अगेन मेंशन्ड है, और ट्रांसल्यूसेंट साइड्स एज टोल्ड अर्लियर। और इनकी कैप्स को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि मटेरियल ऐसा यूज़ किया गया है जिसमें आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड यूज़ आप इस पर रबिंग साइंस या कोई भी फ्रिक्शन के मार्क्स नहीं आते, और की कैप्स जो है वो शाइनी नहीं होते, बल्कि अपनी जो इंटेग्रिटी है वो मेंटेन रखते हैं। और बॉक्स के इस जानिब भी वही फैंटम की कैप, अपग्रेड सेट, वाइट एंड यूनिक स्टेल्थ डिज़ाइन, ट्रांसल्यूसेंट साइड, यूनिवर्सल कंपैटिबिलिटी टीसी इनको मेंशन किया गया है। और यहाँ पे आपको 128 रेज़र फैंटम की कैप्स मिल जाएंगे, जबकि इसके साथ मैकेनिकल कीबोर्ड स्टेबलाइज़र भी मिलेगा, जबकि ऑप्टिकल कीबोर्ड स्टेबलाइज़र भी मिलेगा। और इसके साथ साथ यहाँ पे की पॉप जो इसका की कैप है, ये पुल करने के लिए भी इसमें की कैप पुलर, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये भी मौजूद है। और इसके साथ इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन गाइड भी इस बॉक्स के अंदर मौजूद है। तो चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग की जाने बढ़ते हैं और ये अनबॉक्स करके तो इसकी डिटेल आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे फॉर गेमर्स बाय गेमर्स मेंशन्ड है। जैसे कि रेज़र की प्रोडक्ट आपको पता है कि इंतहाई हाई क्वालिटी और काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो लेट्स टेक ऑल ऑफ दीज आउट एंड सी। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल यहाँ पे हमें फैंटम की कैप का बुकलेट मिल जाता है रेज़र की जानब से, अपग्रेड सेट, जिसमें इसकी तमाम इंस्ट्रक्शंस जो है वो मौजूद होंगी। यहाँ पे हमें ये की कैप स्टेबलाइज़र मिल जाते हैं, जिनकी इस जानिब मेंशन्ड है कि ऑप्टिकल कीबोर्ड स्टेबलाइज़र ये ऑप्टिकल है, जबकि मैकेनिकल स्टेबलाइज़र भी इसके साथ प्रोवाइडेड हैं, जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड स्टेबलाइज़र यहाँ गिवन है, एज यू कैन सी इट हियर इन क्लोज़अप। तो यहाँ पे चूँकि ये 128 की कैप्स का सेट है, तो यहाँ पे हमें 4 डिफरेंट की कैप्स 4 सेट्स की शक्ल में मिल जाते हैं, जबकि इस सेट के साथ जो है वो की कैप पुलर भी इंक्लूडेड है। तो चलिए इनको बाहर निकाल के आपको दिखाते हैं कि हाउ दे लुक लाइक। तो हियर यू माइट सी, यहाँ पे ये हाफ ऑफ दिस इज़ ट्रांसल्यूसेंट वाइल हाफ ऑफ दिस इज़ ओपेक, जबकि इसके ऊपर की जो है वो एंटर मेंशन्ड है, जो कि अपने फ़ॉन्ट की वजह से यहाँ पे तो शायद आपको नज़र ना आ पा रहा हो, लेकिन इसको हम कीबोर्ड के साथ अटैच करके आपको दिखाते हैं। एंड इन द सेम वे ये बाकी कीज़ जो हैं वो इसके साथ मौजूद हैं, और हर की का जो आर्किटेक्चर है इट्स द सेम। तो यहाँ पे आप वंस अगेन एक अदर की जो है वो उसको देख सकते हैं, और ये जो है इसके ऊपर भी फ़ॉन्ट है, मेंशन्ड है, और ये काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी ऑफ कोर्स आप एक्सपेक्ट करते हैं रेज़र से, तो डेफिनेटली ये अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ है।
और इस तरह के टोटल जो है वो हमें 4 डिफरेंट सेट्स देखने को मिले एज यू माइट सी इट हियर। और फोर्थ वन जो है ये आपको पहले यहाँ पे दिखा दिया गया था, दिस वन। तो चलिए इनको कीबोर्ड पे इंस्टॉल करते हैं और इनके लाइटनिंग इफ़ेक्ट्स जो है वो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास मौजूद है इन की कैप्स को इंस्टॉल करने के लिए Razer Black Widow V3 Pro, जो कि एक वायरलेस ग्रीन स्विच मैकेनिकल कीबोर्ड है एज यू कैन सी। और इसकी भी अनबॉक्सिंग और रिव्यू हमारे चैनल पे जल्दी आ रही है, सो स्टे ट्यून्ड। एंड अगर आप चाहें इस तरह की अपकमिंग अनबॉक्सिंग और रिव्यूज़ देखने के लिए तो आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, और हो सके तो साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दें। तो इन द मीन टाइम जब तक हम कीज़ इंस्टॉल करते हैं आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें। तो ये रहा कीबोर्ड इटसेल्फ, Black Widow V3 Pro मैकेनिकल ग्रीन स्विच। और आपको यहाँ पे ये इसलिए दिखा रहे हैं ताकि बिफोर इंस्टॉलिंग द कीज़ आप इसकी लुक जो है वो देख पाएँ। तो चलिए अब इस पर की कैप्स इंस्टॉल करते हैं एंड देन वी शो यू इट्स अल्टरनेटिव लुक। जी, तो फैंटम की कैप्स को हमने कीबोर्ड पे इंस्टॉल कर लिया है। जैसे कि आपको बताया गया था कि इसके अंदर टोटल 128 कीज़ हैं, तो उनके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस पॉसिबल है। इस वजह से आप इसको कोई भी कन्फिग्रेशन जो है वो उसमें सेट कर सकते हैं। फॉर द टाइम बिंग हमने आपको दिखाने के लिए इस कन्फिग्रेशन के अंदर इन कीज़ को इंस्टॉल किया है। आप चाहें तो किसी भी कन्फिग्रेशन में कर सकते हैं बिकॉज इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ फ्रीडम रिगार्डिंग इंस्टॉलेशन ऑफ दीज की कैप्स। तो यहाँ पे आप कीबोर्ड की लुक देख पा रहे हैं, ये वही कीबोर्ड Razer Black Widow V3 Pro है। और आपको ये भी बताते चले कि यहाँ पे हमने कुछ की कैप्स जो है वो उनको बाय डिफ़ॉल्ट जो ओरिजिनल है उनको ऐसे ही रहने दिया है, और उसके साथ कुछ जो है वो चेंज कर दिया है ताकि आप बिफ़ोर एंड आफ्टर जो कंपैरिजन है ना सिर्फ वो देख सकें बल्कि आप ये भी देख सकें कि हाउ ब्यूटीफुली इट चेंजेस द लुक ऑफ योर कीबोर्ड। तो चलते हैं अब इसको आपको ऑन करके दिखाते हैं। चूँकि ये वायरलेस कीबोर्ड है, इसको सिस्टम से अटैच करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली हम इसको वायरलेसली ऑन कर देते हैं। एंड हियर यू कैन सी कि हमने इसको ऑन कर दिया है। नाउ यू कैन सी द डिफ्यूज लाइट थ्रू द सेमी ट्रांसपेरेंट एंड ट्रांसपेरेंट वाइट कीज़, जबकि यहाँ पे जो है वो चूँकि इसके अंदर फॉन्ट बहुत ज़्यादा विजिबल है ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट कीज़ के अंदर, तो इसकी लुक्स जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट नज़र आ रही होंगी। सो दिस इज़ हाउ ब्यूटीफुली द कीबोर्ड हैज़ बीन क्राफ्टेड नाउ। और आपको ये भी बताते चले कि एज़ कम्पेयर टू द डिफ़ॉल्ट कीज़ इसकी लुक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट, क्योंकि इसमें जो RGB लाइट है दैट इज़ स्कैटरिंग राइट नाउ एट डिफरेंट एंगल्स। तो कैमरा के अंदर भी आप देख पा रहे हैं कि इसकी लाइट जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्कैटर होकर हमारे सामने आ रही है रादर दैन फोकस, तो जिससे काफ़ी डिफरेंट किस्म का एक लाइटनिंग इफेक्ट जो है वो जनरेट होता हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। तो दिस इज़ हाउ यू कैन मॉडिफाई योर कीबोर्ड इनफैक्ट। और बिफोर इंस्टॉलिंग दीज कीज़ ब्लैक के अंदर जो आप देख पा रहे हैं ये इसकी डिफ़ॉल्ट है, जबकि बाकी जो हैं वो वाइट कीज़ का डिफरेंस आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे। एंड इट्स रियली ब्यूटीफुल, मीन काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट एक लुक जो है वो कीबोर्ड को देता है, ख़ास तौर पे इन टर्म्स ऑफ स्कैटरिंग द लाइट, बिकॉज सेमी ट्रांसपेरेंट होने की वजह से इसकी जो लाइट है वो काफ़ी डिफरेंट एंगल पे स्कैटर हो रही है और एक इसको टोटली यू कैन से एक डिफरेंट लुक दे रही है। एंड एट दिस पॉइंट आपको ये भी बताते चलें कि इनकी कैप्स के अंदर ये जो मल्टीमीडिया साइंस हैं और बाकी फंक्शंस हैं, जैसे लाइट को कम ज़्यादा करने का ऑप्शन है, डिफरेंट मोड हैं, वो इसके अंदर ऑलरेडी प्रिंटेड है इन कीज़ के अंदर एज यू माइट सी, जहाँ पे मल्टीमीडिया कीज़ आ जाती हैं हमारे पास। तो ये है इस कीबोर्ड की ओवरऑल लुक व्हेन इट्स नॉट इन ऑपरेशन। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत आप इसकी लुक जो है वो कह सकते हैं, क्योंकि ये मिल्की वाइट कीज़ हैं, सेमी ट्रांसपेरेंट एंड ट्रांसपेरेंट का कॉम्बिनेशन है, जो कि आपके कीबोर्ड के साथ एक कंट्रास्टिंग लुक बहुत ज़्यादा देकर इसको खूबसूरत बना सकती हैं।
और आपको वंस अगेन बताते चलें कि ये जो ऑप्टिकल कीबोर्ड स्टेबलाइजर्स इसके साथ प्रोवाइडेड हैं, ये एक बहुत ही अच्छा जेस्चर है क्योंकि इसके अंदर इसकी कीज़ के लॉक हैं जिनको आप अपने बटन्स की कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। ये हमें ऑप्टिकल कीबोर्ड स्टेबलाइज़र अलग दिए गए हैं एज टोल्ड अर्लियर, जबकि यहाँ पे आपको जो मैकेनिकल कीबोर्ड स्टेबलाइजर्स हैं, ना सिर्फ ये स्टेबलाइज़र इसके अंदर मौजूद हैं बल्कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड के लिए ये डिफरेंट स्प्रिंग टाइप जो कि एक टेंशन प्रोवाइड करती हैं कीज़ को, वो भी ऑलरेडी इसके साथ इंक्लूडेड है। तो मीन्स के ईच एंड एवरीथिंग इज़ ऑलरेडी इंक्लूडेड। तो ये थी आज की हमारी इस रेजर फैंटम की कैप की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। और अगर आप इन कीज़ को अवेल करना चाहते हैं, इस की बॉक्स को अवेल करना चाहते हैं और इसको परचेज़ करना चाहते हैं, तो आप स्क्रीन पे शोन व्हाट्सएप नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट thegamingstore.pk को विज़िट कर सकते हैं। एंड नॉट ओनली दिस, थ्रू आउट पाकिस्तान हम आपको कोई भी गेमिंग पीसी कंपोनेंट या कंप्लीट गेमिंग पीसी बिल्ड्स जो है वो कैश ऑन डिलीवरी पे आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। और अगर आप इस तरह की मज़ीद अपकमिंग अनबॉक्सिंग रिव्यूज़ एंड कंप्लीट गेमिंग पीसी बिल्ड्स की वीडियोस जो कि इस चैनल पे आती रहेंगी वो देखना चाहते हैं, तो आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपको फर्दर बता दें कि तमाम फेमस ब्रांड के जो मेजर कंपोनेंट्स हैं उनकी 500+ वीडियोस हमारे चैनल पे अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज़ की पड़ी हैं, जिनको आप चाहें तो देख सकते हैं, ताकि वंस अगेन आपको बता दें कि कोई भी कंपोनेंट ख़रीदने से पहले आप उसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू देखने के बाद तसल्ली कर लें कि अदर यू शुड गो फॉर दिस प्रोडक्ट और नॉट। चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें और जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड।